Good morning, students. Myself, S.K. Dubey, lecturer of SDM Inter College. Today, I will teach you the first poem, The Fountain. The Fountain means Fabbara. This poem has been composed by James Russell Lowell, who was a famous पोएट ऑफ अमेरिका। यानी जेम्स रसेल लॉवेल एक प्रसिद्ध अमेरिकन पोएट थे। हीज पोएट्री इज फुल ऑफ नेचर एंड इट्स एप्रिसिएशन कपल्ड विद एवोकेटिव इमेजरी एंड सब्टल इमोशन। द फाउंटेन इज ए वेरी इंस्पायरिंग पोएम. In the sunshine, it is bright and upward, leaping and glittering. Now, let us start the poem. Into the sunshine, full of the light, leaping and flashing from morn till night. यानी into the sunshine यानी धूप में, full of the light पूर्ण प्रकाश में, अर्थात लीपिंग एंड फ्लैशिंग। लीपिंग मतलब होता है उछलना और फ्लैश मीन्स होता है चमक मारना। उछलते हुए और चमक मारते हुए फ्रॉम मॉर्न टिल नाइट, ये सुबह से लेकर के मॉर्न, शॉर्ट में मॉर्निंग को मॉर्न बोलते हैं। फ्रॉम मॉर्न टिल नाइट यानी सुबह से लेकर के रात्रि तक ये फव्वारा फाउंटेन जो है वो चलता रहता है। यानी सुबह से शाम तक अर्थात 24 आवर्स चलने के बावजूद भी ये कभी थकान का अनुभव नहीं करता। इनटू द मून लाइट वाइटर दैन स्नो, अर्थात चांदनी रात में यह बर्फ से भी अधिक सफ़ेद दिखाई देता है। वेविंग सो फ्लावर लाइक व्हेन द विंड्स ब्लो, जब हवा चलती है तो हवा चलने पर वेविंग सो फ्लावर लाइक यानी फूल की भांति जो है ये हिलता डुलता है। यानी जब हवा चलती है जैसे फूल हिलते डुलते हैं, ठीक उसी प्रकार से फाउंटेन जो है वो हवा चलने पर हिलता डुलता है। इनटू द स्टारलाइट रसिंग इन स्प्रे, यानी चांदनी रात में जैसे स्प्रे का मतलब क्या होता है, इत्र छिड़कना, यानी जैसे इत्र छिड़कता हो ये। हैप्पी एट मिडनाइट हैप्पी बाय डे, अर्थात ये आधी रात में भी उतना ही खुश होता है जितना कि ये दिन में, अर्थात आधी रात में भी ये खुश रहता है और दिन के समय में भी ये खुश रहता है, प्रसन्न रहता है। एवर इन मोशन ब्लिसम एंड चेरी, हमेशा ये जो है मोशन में रहता है। ब्लिसम एंड चेरी हमेशा खुश रहता है, हमेशा प्रसन्न रहता है। स्टिल क्लाइंबिंग हेवन वार्ड, और हमेशा ये ऊपर की ओर, हेवन हेवन मतलब स्वर्ग होता है, यहाँ पर ऊपर की ओर है। स्टिल क्लाइंबिंग हेवन वार्ड नेवर अवियरी, यानी हमेशा ये ऊपर की ओर बढ़ता रहता है और कभी भी ये अवियर नहीं होता। अवियरी का मतलब होता है थका हुआ, यानी कभी भी ये थकान का अनुभव नहीं करता। ग्लैड ऑफ ऑल वेदर्स स्टिल सीमिंग बेस्ट, ये हर वेदर्स में, वेदर्स यानी मौसम, ग्लैड मतलब खुश होना, हर मौसम में ये खुश प्रतीत होता है, खुश दिखाई देता है। अपवार्ड और डाउनवार्ड मोशन डायरेस्ट, यानी ऊपर उठते हुए और नीचे गिरते हुए, इसी में इसका आराम भी निहित होता है। नहीं, हमेशा ये गति में रहता है और गति में ही इसका विश्राम भी निहित होता है। फुल ऑफ नेचर नथिंग कैन टेम, यानी प्रकृति से ये पूर्णतया भरा हुआ होता है, लेकिन कोई भी चीज़ इसको टेम नहीं कर सकती। टेम का मतलब होता है पालतू बनाना, रोकना। चेंज एवरी मोमेंट एवर द सेम, और हमेशा ये हर क्षण, मोमेंट मीन्स क्षण, हर क्षण ये जो है परिवर्तित होता रहता है, लेकिन एवर द सेम, फिर भी इसकी स्थिति हमेशा एक जैसी होती है। सीजलेस एस्पायरिंग सीजलेस कंटेंट डार्कनेस ऑफ सनशाइन दाई एलिमेंट। सीजलेस यानी बिना रुके हुए, निरंतर बिना रुके हुए ये हमेशा ऊपर की ओर उठता रहता है। सीजलेस कंटेंट, और हमेशा ये संतुष्ट रहता है। डार्कनेस और सनशाइन, चाहे अंधकार हो या प्रकाश हो,
डाई एलिमेंट, यही तुम्हारी जो है वो स्वभाव है, अर्थात यही फाउंटेन का जो है वो स्वभाव होता है। अब कभी लास्ट जो पैराग्राफ है उससे अपने आप को जोड़ने का प्रयास कर रहा है। ग्लोरियस फाउंटेन, वो गौरवपूर्ण फाउंटेन, लेट माई हार्ट बीट, काश तुम मेरे हृदय में, यानी तुम्हारी जो क्वालिटी है, तुम्हारी जो विशेषताएं हैं वो मेरे हृदय में समाहित हो जाती। फ्रेश, चेंजफुल, कांस्टेंट, अपवर्ड लाइक दी, यानी तुम्हारी तरह मैं हमेशा ताजगी महसूस करता, चेंजफुल हमेशा परिवर्तित रहता, कांस्टेंट निरंतर रहता, अपवर्ड लाइक दी, और तुम्हारी तरह मैं भी अपने जीवन में ऊपर की ओर अर्थात विकास के रास्ते पर आगे की ओर बढ़ता रहता। इन दिस वे द पोएट expresses his views about the fountain. The fountain looks beautiful both by night and day. In the moonlight, the fountain looks whiter than snow. When the winds blow, it waves like a flower. It does not feel tired because it is always in motion. It keeps throwing its water upward. In this way, the poet wishes to be fresh, active, changeful, and constant like the fountain. Thank you for watching the poem, and if you have any problem, you can ask me without any hesitation. Thank you.